प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे कई सुंदर पक्षियों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चलो शुरू करते हैं। प्यारी दोस्तों, ये है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता हरे रंग का सुंदर पक्षी होता है और इंसानों की आवाज की नकल भी कर सकता है। देखो दोस्तों, ये है पैरट। प्यारे बच्चों, ये है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को हिंदी में गुंजन पक्षी कहते हैं। ये बहुत छोटा पक्षी होता है और अपने पंख बहुत तेजी से फड़फड़ाता है। देखो बच्चों, ये है हमिंग बर्ड। प्यारे दोस्तों, ये है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर शांत स्वभाव का पक्षी होता है और अक्सर घरों की छतों पर दिखाई देता है। देखो दोस्तों, ये है पिजन। प्यारे बच्चों, ये है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। गिद्ध बहुत ऊंचा उड़ता है और प्रकृति को साफ रखने में मदद करता है। देखो बच्चों, ये है वल्चर। प्यारे दोस्तों, ये है सीगल। सीगल को हिंदी में समुद्री चिड़िया कहते हैं। ये पक्षी समुद्र के किनारे उड़ता हुआ दिखाई देता है। देखो दोस्तों, ये है सीगल। प्यारे बच्चों, ये है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। ये अपनी मजबूत चोंच से पेड़ के तने पर ठक ठक करता है। देखो बच्चों, ये है वुडपेकर। प्यारे दोस्तों, ये है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है और बारिश में सुंदर नृत्य करता है। देखो दोस्तों, ये है पीकॉक। प्यारे बच्चों, ये है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू रात में जागता है और अंधेरे में भी साफ देख सकता है। देखो बच्चों, ये है आउल। प्यारे दोस्तों, ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। इसका रंग गुलाबी होता है और इसकी टांगे बहुत लंबी होती हैं। देखो दोस्तों, ये है फ्लेमिंगो। प्यारे बच्चों, ये है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में रामचिरैया कहते हैं। ये पानी के पास रहता है और बहुत तेजी से मछली पकड़ता है। देखो बच्चों, ये है किंगफिशर। प्यारे दोस्तों, ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में चिड़िया कहते हैं। ये एक छोटी और प्यारी चिड़िया होती है जो घरों के आसपास रहती है। देखो दोस्तों, ये है स्पैरो। प्यारे बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन ही कहते हैं। ये पक्षी बर्फीले इलाकों में रहता है और बहुत अच्छा तैरता है। देखो बच्चों, ये है पेंगुइन। प्यारे दोस्तों, ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा बहुत चालाक पक्षी होता है और लगभग हर जगह पाया जाता है। देखो दोस्तों, ये है क्रो। प्यारे बच्चों, ये है कुकू। कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। कोयल की आवाज बहुत मीठी होती है और ये पेड़ों पर गाना गाती है। देखो बच्चों, ये है कुकू। प्यारे दोस्तों, ये है हॉर्नबिल। हॉर्नबिल को हिंदी में धनेश पक्षी कहते हैं। इसकी चोंच बहुत बड़ी और मजबूत होती है। देखो दोस्तों, ये है हॉर्नबिल। प्यारे बच्चों, ये है ईगल। ईगल को हिंदी में चील कहते हैं। ये बहुत ताकतवर पक्षी होता है और बहुत ऊंचा उड़ सकता है। देखो बच्चों, ये है ईगल। प्यारे दोस्तों, ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है और बहुत तेज दौड़ सकता है। देखो दोस्तों, ये है ऑस्ट्रिच। प्यारे बच्चों, ये है हॉक। हॉक को हिंदी में बाज कहते हैं। बाज बहुत तेज उड़ता है और दूर से ही अपने शिकार को देख लेता है। देखो बच्चों, ये है हॉक। प्यारे दोस्तों, ये है नाइटिंगेल। नाइटिंगेल को हिंदी में बुलबुल कहा जाता है। ये पक्षी बहुत मधुर और प्यारा गीत गाता है। देखो दोस्तों, ये है नाइटिंगेल। प्यारे बच्चों, ये है मैना। मैना को हिंदी में मैना कहते हैं। मैना बहुत समझदार पक्षी होती है और कभी कभी इंसानों की आवाज की नकल भी कर लेती है। देखो बच्चों, ये है मैना। तो प्यारे बच्चों, आज हमने सीखे कई सुंदर पक्षियों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय बाय बच्चों।